9:15 होने वाले हैं, मार्केट चालू होने वाला है। जैसे ही चालू हुआ फटाफट बाय शेयर करने लगना, फटाफट। हाँ हाँ ठीक है भाई, 1 2 3 चालू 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 चालू, फटाफट कॉल बाय कर, कॉल बाय कर, कॉल बाय कर। हाँ भाई बाय किया, बाय कर दिया, बाय कर दिया भाई। अरे मार्केट मार्केट डाउन जा रहा है, फटाफट फटाफट पुट बाय कर, पुट बाय कर, कॉल को सेल, कॉल को सेल, फटाफट फटाफट पुट बाय कर। हाँ भाई सेल कर दिया सेल भाई, कर दिया। अबे तू नहीं कर रहा क्या राज? नो राहिल, राइट नाउ आई एम ओनली फोकसिंग ऑन होल्डिंग। बेर साले। अबे यार लॉस हो रहा है यार। हाँ भाई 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 एक काम करते, कॉल को सेल करते, पुट को भी सेल करते भाई। इतना पंच नहीं है भाई हम लोग के पास, इतना पंच नहीं है। तो भाई एक काम करते, कॉल को फिर से बाय करते हैं भाई। नो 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 रमेश, देयर इज अ रिस्क इन्वॉल्व इन इट। अबे रिस्क है तो इश्क है। हाँ हाँ कॉल को बाय कर ले, कर ले। कर लिया, तूने किया क्या? हाँ भाई कर लिया। प्रॉफिट हो रहा है भाई, प्रॉफिट हो रहा है। बोला ना भाई, हम स्टॉक मार्केट के किंग है भाई, हम हर्षद मेहता के बाप है भाई, है ना भाई। अबे ये लॉस हो रहा है। अबे भाई यार लॉस बढ़ते जा रहा है यार। सेल कर दे, सेल कर दे, सेल कर दे, सब फंड चले जाएंगे भाई। सेल कर, सेल कर, सेल कर। कर दिया भाई, कर दिया भाई, कर दिया। That's why I was telling, don't go for option, go for holding. It will benefit you. अबे छोड़ यार, छोड़ रमेश यार, गुस्सा मत कर यार, वैसे ही दिन खराब है यार। क्या बोल, लॉस हो रहा है, एक तो दिमाग भी खराब हो रहा है। छोड़ यार, गुस्सा करके और दिमाग खराब मत कर दे, छोड़ दे भाई, रात को छोड़ दे, छोड़।